Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest. अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय किचन। आज मैं बना रही हूँ चिप्स। क्रिस्पी चिप्स है जो कि माइक्रोवेव में हम बनाएंगे। 1 मिनट और 30 सेकंड में ये बन जाती है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। पानी है, क्यूब्स डाली हुई हैं इसमें मैंने। 1/4 टीस्पून लिया है पेपरिका, 1/4 टीस्पून लिया है मैंने गार्लिक पाउडर, और यहाँ पे मैंने पिंच यूज़ किया है अनियन का पाउडर। 1/4 टीस्पून यूज़ किया है रेड चिली पाउडर। 1/4 टीस्पून यूज़ किया है नमक। 1 टेबलस्पून लिया है ऑयल। एक आलू लिया है जिसको मैंने ऐसे थिनली स्लाइस कर लिया है। बहुत ज़्यादा थिनली स्लाइस करना है आपने, तभी इसकी क्रिस्पी चिप्स बनेगी माइक्रोवेव में। और एक प्लेट लेंगे जिस पे मैंने ये बटर पेपर लगाया है ताकि ये चिपके ना। सबसे पहले ये जो आलू मैंने कट किए हैं बहुत ज़्यादा थिनली स्लाइस आपने करने हैं। इनको मैं पानी में डाल दूँगी, ज़्यादा देर बाहर नहीं रखेंगे नहीं तो ये ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे। इसमें हम इसको आलू को 3 मिनट तक जो है भिगो के रखेंगे ताकि जो इसका स्टार्च है वो सारा इसी में ही निकल जाए। फिर उसके बाद हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसको इसमें डिप हुए हुए आलू को आपने जो है इसके स्लाइस इतने ही थिन करने हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा थिन मैंने इनको कट किया है। शार्प नाइफ़ के साथ इसको थिन करेंगे कट, तो फिर ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। आप चाहें तो जो इसकी स्किन है वो रिमूव कर सकते हैं, पर स्किन के साथ इट्स ओके, आप यूज़ कर सकते हैं। हम एक प्लेट लेंगे। ये जो है स्लाइस हम 1 बाय 1 प्लेट में रखते जाएंगे। इनको अच्छी तरह से हमने ड्राई करना है। ड्राई कर लिए, अच्छी तरह से ड्राई हो गए। अब हम इनको एक प्लेट में लगा लेंगे। ये मैंने पेपर यूज़ किया है ताकि इसके साथ चिपके नहीं। ऐसे हम प्लेट में रखते जाएंगे। देखिए अब मैंने इनको प्लेट पे लगा लिया है। बिल्कुल ड्राई हैं ये, इतने ही ड्राई होने चाहिए आपके भी। अब हम ये ऑयल जो लिया है ऑयल लेंगे। ज़्यादा ऑयल भी ब्रश नहीं करेंगे, बिल्कुल हल्का हल्का सा ऐसे हम ब्रश करते जाएंगे हर आलू पे। हल्का हल्का सा अपने ऑयल लगाना है स्लाइस पे। तो दूसरी साइड से भी ब्रश कर लेंगे। अब मैं इसको माइक्रोवेव करूँगी। पहले एक साइड से इसको माइक्रोवेव करूँगी 1 मिनट के लिए, उसके बाद फिर मैं इसको 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव करूँगी साइड इसकी चेंज करके। ये देखिए 1 मिनट मैंने इनको माइक्रोवेव कर लिया। अब हम इसकी साइड जो है चेंज कर देंगे। देखिए फिर माइक्रोवेव करूँगी दूसरी साइड से। माइक्रोवेव हो रहा है उतनी देर हम जो है इसकी बारबेक्यू वाली टॉपिंग बना लेते हैं। अनियन पाउडर और गार्लिक पाउडर इसमें डाल देंगे, पेपरिका में सॉल्ट और जो है रेड चिली पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। आपने जो है स्मोक जो है पेपरिका यूज़ करना है, उसमें इसमें जो है स्मोक सी जो है स्मेल आएगी। बहुत ही मज़े का लगता है, ज़रूर ट्राई करें इसे। बारबेक्यू चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बनी है। अब जो ये हमने बनाया है बारबेक्यू मसाला वो इसके ऊपर हम जो है ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। आपको जितना पसंद हो आप उतना स्प्रिंकल कर सकते हैं। बनाते हुए ख्याल रखिए कि जो प्लेट है वो आप गिलास की यूज़ करें, प्लास्टिक की मत यूज़ कीजिए। और आप जो है इसके जो स्लाइस हैं वो थिनली कट कीजिए ताकि ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है। बहुत ही मज़े की बनती है, ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।